अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। यहाँ पे बन रहा है मेरे हस्बैंड की भरपूर फरमाइश पर बीफ पुलाव। तो मैंने एक तरफ यखनी चढ़ा दी कि वो गोश्त वगैरह गल जाए, दूसरी तरफ मैंने भी अपने प्याज फ्राई कर लिए और यहाँ पे यखनी भी तैयार हो चुकी है। मैंने बोटियों को डाला कढ़ाई में क्योंकि प्याज ऑलमोस्ट फ्राई था और मैं आप गोश्त को फ्राई करने लगी हूँ। आप लोग मुझे बताइएगा आप घर में भी पुलाव ऐसे ही बनता है या कुछ हर घर के थोड़े बहुत तरीके अलग ही होते हैं। एनीवेज यहाँ पे टमाटर वगैरह मैंने काट लिए, इसको जल्दी भी मैं लहसुन अदरक मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है तो मैंने लहसुन अदरक को दोबारा, हालांकि मैंने यखनी में डाला था लेकिन यहाँ पे दोबारा मैं क्रश करके डाल रही हूँ। प्याज टमाटर मैंने काट लिए हैं, या इसमें मैं डालूंगी टमाटर, ये अच्छे से इसकी भुनाई करूँगी। दूसरी साइड पर मैंने रायता तैयार कर लिया था, चीज़ें सारी इकट्ठी कर ली थी। अभी मैंने दही में मिक्स नहीं थी की क्योंकि वो मैं एंड टाइम पे मिक्स करती हूँ कि दही में बिल्कुल प्याज की स्मेल ना हो जाए। एनीवेज यहाँ पे सब कुछ भुनाई हो गई थी, टमाटर मैंने डाल दिए, पानी इसका मैंने डाल दिया और मैं देखा कितनी तेज़ से बनाती हूँ। आप मुझे ज़रूर बताइएगा आप लोग के घर पे पुलाव किस तरह बनता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।